ये बदमाश ड्राइवर रात में दो मासूम बंदरों को टक्कर मार देता है, जिससे माँ बुरी तरह से जख्मी हो जाती है। लेकिन अभी सांसें चल रही थीं और बच्चा उसे उठाने की कोशिश करता है, लेकिन वो शैतान ड्राइवर उसे लात मारता है और उठाकर पानी में फेंक देता है। ये सब कुछ बच्चा अपनी आंखों के सामने होता हुआ देखता है और वो चुपके से बस में बैठ जाता है और गुस्से में एक औरत के कान को काट कर उखाड़ देता है, जिससे वो दर्द के मारे चिल्लाती है। लेकिन वो ड्राइवर के पास जाकर उसके मुंह को नोच डालता है और उसकी आंख निकाल कर मसल देता है। तभी दो लोग उसे पकड़कर बहुत मारते हैं, लेकिन जब उसे निकाल कर देखते हैं तो उसकी सांसें अभी भी चल रही थी। तभी वो बच्चा अपनी पूंछ से आदमी की गर्दन दबोच लेता है और लात मारकर उसे खिड़की में घुसा देता है, जिससे खंभे से टकराते ही उसकी गर्दन गायब हो जाती है।